मिली है हमारी रिमझिम से और हमारे टिमटिम भैया से। टिमटिम भैया की आजकल कुछ तबीयत ठीक नहीं है, इनको थोड़ा सा पार्वो के सिम्टम्स हो रखे थे, बट अभी ये बिल्कुल ठीक है। इसमें भाई बहन है। और ये आगे इनके तीसरे दोस्त शनि भैया। तो ये 3 तिगाड़ा काम बिगाड़ा है मेरे यहाँ का पूरे दिन। ये देखो राजा महाराज विराज में होंगे। हाँ विक्की, हाँ हाँ मेरा बच्चों, हाँ हाँ बिल्कुल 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 भाई बहन का प्यार और पार्टनर।